मेरे चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को ब्लो ड्राई कैसे करना है ये बताया था। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को क्रिम्पिंग कैसे करना है ये बताऊंगी। क्रिम्पिंग करना तो सबको आता ही होगा, पर क्या है क्रिम्पिंग सॉफ्ट और हार्ड, इसमें बहुत फर्क है। अगर हम लोग क्रिम्पिंग सॉफ्ट करेंगे तो कस्टमर के हेयर डैमेज नहीं होंगे, इसलिए हमें क्या करना है कि क्रिम्पिंग एकदम सॉफ्ट ही करनी है। तो चलिए देखते हैं क्रिम्पिंग कैसे करते हैं। कोई लोग क्या करते हैं ना, क्रिम्पिंग इस तरीके से करते हैं। उन्हें ज्यादा प्रेस करते हैं और बीच बीच में उनका गैप रहता है। तो हमें क्रिम्पिंग ऐसे नहीं करनी है। मैं आपको बताती हूँ, ये देखो। पहले क्या करना है, मशीन को रूट के हेयर के लिए इस तरीके से उल्टा पकड़ना है, हल्का प्रेस करना है। उसके बाद हम फिर स्ट्रेट पकड़ेंगे और कंटिन्यू मशीन को एंड तक लेंगे। इस तरीके से मशीन हिलानी नहीं है और प्रेस भी ज्यादा नहीं करना है। इस तरीके से तो ये रहा सॉफ्ट और ये रहा हार्ड क्रिम्पिंग। मैं आप लोगों को नजदीक से ये हेयर दिखाती हूँ कि ये है सॉफ्ट वाला क्रिम्पिंग और ये है हार्ड वाला क्रिम्पिंग।